أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام بواز بلند صلوات صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے بلند آواز نال صلوات پڑھو دل مطمئنی ہویا حق کے جناب سیدہ سمجھ کے حق کے عالی حسین سمجھ کے صلوات بلند آواز نال دعائے بنی اللہ بانیان دی توفیقات اضافہ فرما بانیان و مالک دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما نہایت واجب الاحترام واجب المقام عزت مواب سے یہ سرداران دی محنت بادشاہ حسین سردار دی کریم اما اپنی بارگاہ وچ قبول فرما کوشش کرنا آمین سارے آکھنا بادشاہ حسین سردار دے اقدار دی آمین دا بہت بڑا مقام ہے سارے آمین آکھنا مالک اللہ پورا شوق دور وچ آزاداری دی حفاظت فرما مالک اللہ آزاداراں دی حفاظت فرما دشمنان اہل بیت نوں نیستو نابود فرما دشمنان ولایت امیر المومنین نوں نیستو نابود فرما جتنی دل وچ حب ہوے اتنی بلند آمین ہوے مالک اللہ ساڈے حقیقی وارث شہنشاہ معظم بقیت اللہ العظم ولی الاسر علیہ السلام دے ظہور وچ تاجیل فرما ایک صلوات اتنی بلند ہوے دعاواں مستجاب ہو جاواں الحمدللہ الحمدللہ وعدہ وفا ہویا سرداراں دے حکم دی تعمیل ہو گئی تواڈے چہریاں دی زیارت ہو گئی میرے بادشاہ فرما رہے ہیں مومن مومن دے چہرے دی زیارت کرے پریشانیاں دور ہو گئی تواڈے چہریاں دا دیدار ہو گیا زیارت ہو گئی آمن دا مقصد پورا ہو گیا ایک گزارش کرنی ہے بالکل مختصر جہا وقت دامن وقت اتنی وسعت نہیں جو توجہ بار بار کرائی جاوے یا منت اللہ کیتا جاوے اس کی ضرورت بھی نہیں لیکن بڑے عظیم عزادار اور قدیمی لوگ موجود ہو میں زرخ زرتی تے کھڑا اگر محسوس نہ فرماؤ تو سارے مجمع اگے اپیل ہے جڑے وائے نال بیٹھے ہو فاصلے نال بیٹھے ہو رئیت ولی الاسر علیہ السلام امام منتقم علیہ السلام دے نوکر آزادار رعایا میرے مالکاں دی جتھے جتھے موجود ہو صلوات پڑھتے ہوئے دو دو قدم قریب ہو جاؤ جتھے جتھے ولی الاسر بادشاہ دے نوکر کوئی اگے بیٹھا ہے کوئی پیچھے بیٹھا ہے وائے نال نہیں بہنا ولی الاسر بادشاہ دے نوکر اگے اپیلے باقی نو چھٹی ایک صلوات با جماعت بلند آواز نال رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف زرخ زمین عظیم لوگ موجود ہو بڑے زیرک لوگ موجود ہو ذرا بات وصول کرنا میں ایک دعا دسا لگا دعا منگی اللہ دے نبی او ذرا دعا ویکھنا کیسی ہے گامے شائچ بات دی قیمت نہ ملی تے ملک وچ گل کرن دا فائدہ نہیں رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا ذرا بات وصول کرنا جیڑے بیدار بیٹھے ہو بے ساختہ علی علی دی صدا بلند ہو جائے گی رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا کیڑا اتنے بھائی نہ دیے ہوتے ایک عباس نے دیا ہوتا مہربانی ہے جی رب سے کہنے لگے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا اتنے بھائی نہ دیے ہوتے ایک عباس دے دیا ہوتا میرے بعد ملک پاکستان دے بڑے عظیم مدعا میرے بعد موجود ہیں نہایت محترم جناب قبلہ آصف کمال صاحب بھائی عبدار قریشی صاحب مالک زمانہ بادشاہ سلامت رکھن زندگی دراز ہو جاوے جی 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 ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا میں بہت تھوڑے وقت میں بہت زیادہ پڑھنا چاہنا بھائی جان تو اچھا
अच्छा जी अच्छा, मालिक सलामत रखें, जिंदगी दराज हो जावे। लो मेरे पास विकना हो बानी है, उन्होंने हुक्म है, लेकिन फिर भी मैं बाद वाले तंग नहीं करना। थोड़े वक्त उन्होंने महसूस उसी भी ज़्यादा पड़ गई है, इजाजत हो मैं बात थोड़ा अदिया करा ना जी। लो गल उस बंदे वास्ते जो घर की छत नहीं जमीर की छत अलमा वाले बादशाह का पैर है। मातमी बेदार होने बात वसूल करके दुआ ना करन, फिर थोड़ी मर्जी की बात है। रब से कहने लगे ये हजरत यूसुफ ये करम मुझ पे भी किया होता, इतने भाई ना दिए होते, एक अब्बास दे दिया होता, एक अब्बास दे दिया होता। दुआ अल्लाह दे नबी मंगी ये हक बनता है, मालिक अल्लाह का भी जवाब आना चाहिए। वो मालिक अल्लाह का जवाब केड़ा है, बोला होगा खुदा ये यूसुफ से हक का अलमास कैसे दे देता, तुम ना शब्बीर हो ना माँ है बतूल, तुमको अब्बास कैसे दे देता। मैं क्या कहने, नहायत शुक्रिया जी, नहायत शुक्रिया। मालिक सलामत रखें, तुम ना शब्बीर हो ना माँ है बतूल, तुमको अब्बास कैसे दे देता। बात अलमा वाले बादशाह की अजमत ही करनी चाहना, और ये आज़ादारी ये सफ़े अदा कोई आम बात नहीं, आम अमल नहीं है, और ये हर किसी के नसीब का भी नहीं। शायरी रमूज नाल प्यार रखने वाले मातमी अदादार मौजूद हो, कदीमी अदादार मौजूद हो, ज़िला इकट्ठा है, ज़रा बात वसूल करना तो फिर मेरे हक अंदर दुआ फरमाना बगैर किसी इंतजार दे। अगर अलमा वाले बादशाह के नौकर का दिल हो तो मैं एक सत्र तुम्हें हदिया करा जी, जेड़े पीछे बैठे थोड़ी भी मर्जी है। जेड़े गाजी तो मंग के खांदे ने वह फरशे अदा बिछांदे ने, नेहा शुक्रिया। मालिक सलामत रखें जी, सारे जी सारे जल्दी जिंदगी दराज हो जावे। जेड़े गाजी तो मंग के खांदे ने ना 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 कंजूसी नाल नहीं। जे को बंदा थक गया है मेरे मुकद्दर दी बात है, तेरे नसीब दी बात है। बंदा होवे अलमा वाले बादशाह दा नौकर कदीमी अज़ादारां ते मैं विच खलो के करबला गामेशा अजीम तरंडे ते खलो के आखरी हलाली ताई तवज्जो दा तालिबा। बंदा जींदा होवे ना बचल दी होवे घर ते अलम निशान होवे, बंदा सिर हिला जावे मैं मन नहीं सकदा। उंदे नौकर जड़े सड़ांदे ने ओ घर ते अलम लवांदे ने। वेखांगा के मुर्शिद हुसैन सरदार दा मातमी अलमा वाले दा मुरीद किथे किथे बैठे। जंग दा असूल है, जंग का असूल है कि जो कोई बहादुर मैदान चावे सब तो पहले पहले अपना तारुफ करावे। अलमा वाले बादशाह मैदान करबला नौ लख दी अख चक पा के अपना तारुफ करा के गल करिया देना। दादा है अबू तालिब प्योला कुलेगा, नाना मेरा नबिया दा सुल्तान हो गया। बोलन बात नहीं, बोलन बात नहीं यार, नहाय शुक्रिया। मालिक सलामत रखन, सारे जी सारे जिंदगी दराज हो जावे, रिज़्क़ च इज़ाफ़ा होवे। हाथ उच्चा बोलो हैदरी, जरा बेदार होके बात वसूल करना। अलमा वाले बादशाह अपना तारुफ करा के गल करी आख रहे दादा है अबू तालिब प्योला कुले गालिब, नाना मेरा नबिया दा सुल्तान हो गया। शेर ने बहादुर ने वीर मेरे कादर, मेरे घर तक की सा कुरान हो गया। जिंदाबाद जिंदाबाद। अगली गल सुनना, घर तक की सा कुरान हो गया। तुहानु केड़े भुलेख पैंदे ने, लोग अब्बास मैनु कहंदे। भाई क्या कहने, नारा अपना अपना ने इको जिहा, हाथ च बोलो हैदरी।
मेहरबानी जिंदगी दराज हो जाए मालिक रिस्क इजाफा फरमा मैं तवज्जो है जी लौबात वसूल करना ते मेरे हक अंदर दुआ फरमाना तशरी नहीं करता हक बने ते बोलना वगरना मैं सलाम कर रहा मेरे भाई हुक्म कीता है जेड़ा मेरे वीर हुक्म कीता है मैं उस हुक्म दी तामील च अपने वक्त दे अंदर मातमिया को दुआ वसूल कर रहा थानू केड़े भुलेखे पैंदे ने लोग अब्बास मैनू केड़े भुलेखे पैंदे ने लोग अब्बास मैनू कहंदे ने अलमा वाले दे मुरीद नाल मेरी बात है मैं मिंबर ते खड़ा बादशाह लादी गवाह ने मिंबर दे ते हालात ही तब्दील हो गए दाद मकसद नहीं है दुआ मकसद है ये मिंबर है ते एदी ताज़ीम है ये मज़लूम है करबला दी अगर कबर दी शबी सारे मातमी अदादार मनदे हां तो फिर इहदी हुरमत नूं मद्देनज़र रखना चाहिए ये गाली गलोच वाली जगह नहीं है ए अदब की जगह है बात वसूल करना तुहानू केड़े भुलेखे पैंदे ने लोग अब्बास मैनू कहंदे ने अलमा वाले बादशाह अपना तारुफ करा रहे ना तारुफ करेंदे करेंदे इन्हां लोग आख्या इन्हां कमी ने आख्या बई सारे रल के हमला करो अली दा पुत्तर है बहादुर है इकट्ठे हमला करो इन्हों खत्म करो तो जग मुखाओ अलमा वाले दा मुरीद वेखांगा बादशाह लादी गवाह ने मैं पाक मेंबर ते खड़ा पता नहीं किस कैफियत ते आ गया जरा मंजर कशी करना ते बात वसूल करना मेरे हक अंदर दुआ फरमाना कैमरे वाला वीर कैमरा घुमा ते मथे फोकस कर अलमा वाले दे मुरीद नाल मेरी गल है अलमा वाले दा नौकर बोले बाकियां नूं छुट्टी आखिरी हलाली तई तवज्जो दा तालिबा इन्हां आख्या इन्हों खत्म करो ते जग मुको ये आवाज अलमा वाले बादशाह दे कन्नां तई पहुंची किबरियाई लहजे नाल बोल के बाबे अली आले जलाल चाके बादशाह फरमाया मैनू खत्म करन दीआं गल्लां पे करदे हो मेरे नाल लड़ना चाहते हो आओ तुहानूं दस्सां मैं कर की सकदा ते बादशाह फरमा रहे ना आसमां तो आया नहीं फरिश्तों नूं चाहिया जेड़ा साडे सामने खलो के लड़ सके हां इंज बोले ना मातमी यार इंज बोले ना आज़ादार यार निहायत शुक्रिया निहायत शुक्रिया है हथ किसे दा मोहताज ना होवे बोलो प्यो दे वागू वजो हुल्ला मैं भी हाल शान हे को रब दी ताकत दे नाल लड़ सके जिंदाबाद जिंदाबाद मातमी निहाय शुक्रिया रिज़्क़ च इज़ाफ़ा होवे लख दफा जी लख दफा जिंदगी दराज हो जाए भाई क्या कहने भाई क्या कहने भाई क्या कहने खुदा ही जाने के फिर अंजाम क्या होता मेरे वीर अलमा वाले बादशाह की अजमत सतर तिलावत की थी ते मेरा दिल एक जू मानी जी बात मैं भी कर देवा थोड़ा जा जागना खुदा ही जाने के फिर अंजाम क्या होता मैंने वेखना खुदा ही जाने नेक नसीबो मेरे खुदा ही जाने के फिर अंजाम क्या होता सकीना मश्क के बदले अगर तलवार दे देती निहायत शुक्रिया जिंदगी दराज हो जाए निहायत शुक्रिया वस्ते रहे रूहानियत आ दे रहे इन आंसुओं मेरा सलाम है बादशाह लादी तो हम सलामत रखें फिर आख रहे हैं
दाद मकसद नहीं मालका का जिक्र कुरान तो घट नहीं ए कुरान है मेरे सिर ते मैं पाक मेंबर ते खड़ा 14 दी मौजूदगी दी कसम मेंबर दी अजमत दी कसम पिंडाला ने पिंडाल खड़े होए ने ना 17 ते शेर ते जेड़ा शेर मैं तिलावत करन लगा नेट दा दौर है हुन ते कोई शायद तुहाडे कोल लुकी हो कोई नहीं दीवारा चोली अली दी सदा आवे बुखारी साहब की बुला कर गल मैं समझा सकया रिजवान भाई तो लेके आखिरी हलाली ते तवज्जो दा तालिबा जिसले इना आखे नु खत्म करो ते जंग मुको अलमा वाले नु खत्म करो ते जंग मुको अलमा वाले बादशाह दे चेहरे ते बाबे अपनी अख दे नाल तुहानूं ठेर कर देवां ऐ कोई अलमा वाले दा नौकर यार इंज नहीं जेदा खाइयो दा गाइयो दोवे हाथ उठाओ है डर जिंदगी दे नाल आ जावे मालिक सलामत रखे जी नहायत शुक्रिया बात वसूल कर दिया ना बादशाह दादी गवा ने बुखारी साहब किबला सैयद सरदार ओपीवां दी जात हो आसे भाईजान बड़ी खूबसूरत बात और बड़ा कमाल नतीजा अलमा वाले बादशाह ऐसी बात की थी 9 लख दिया खड़े खलोते दियां रोवा कब्ज हो गई बादशाह फरमाया मैं वेख मैं अली दा पुत्र आ तू मैनु खत्म करन दिया गल पे करना है आ तेन दस तेरे ते मेरे च फर्क की है ते गल गड़ी आ करे ला ए ला दा पे कर हा मैं वे कुन ते का कर हा अपनी अख दे नाल तुहानू वसे रहो मालिक सलामत रख एक सत्र में मजीद हदिया कर दा जी चलो मैं कोशिश करता जी सलवात पढ़ो सारे मातमी अलादार बुलंद आवाज अल्हम्दुलिल्लाह रमजान और मुबारक की तस्वीर मालिक सलामत रखन इसके इजाफा होवे बादशाह दादी थानू किसी का मोहताज न करन चलो भाइयों के हुक्म की तमील तो मैं लाजमी करता लेकिन एक सत्र मैं पढ़ देना वह भी राजी हो जाएंगे तो तुम भी लफ्ज इस्तेमाल हो रहे बसारत बसारत माना हसन जय जी बिनाई बाबा जी सरकार बिनाई रोशनी तले लफ्ज इस्तेमाल हो रहे बसीरत शाहपुर कांजरे के अजीम अदार भी मेरे सामने में नज़र आ रहे हैं मैं मुहर्रम की नौकरी की थी थोड़े दरमियान मेरा बात वसूल करना बाबा जी सरकार बसारत बिनाई रोशनी हम अच्छा जी लफ्ज इस्तेमाल हो रहे बसीरत चाचा जी भाई जान बसीरत अकल शऊर जेरक लोग मौजूद हो इंशाल्लाह 3 जून कृष्ण नगर पांडू सी नौकरी होएगी तवज्जो है बसारत बिनाई रोशनी बसीरत अकल शऊर दो गल्लां उन्हां दे मानी समेत मैं तुहाडे तक पहुँचा दित्तियां इजाजत होवे ते उन बाद तुहानूं हदिया करां जी ए गल ज़रफ़ा दी कईआं बंदियां दी बसारत है पर बसीरत कोई नहीं ये पंजाबी जुबान है जिस चोखा अदब मैं कित्थों लै आवां शुक्रिया नहायत शुक्रिया नहायत शुक्रिया बेसाख्ता अली अली दी सदा बुलंद होएगी अगर गल मैं समझा सकिया ए गल ज़रफ़ा दी कईआं बंदियां दी बसारत है बसीरत कोई नहीं गल ज़रफ़ा दी कईआं बंदियां दी राजी दा वास्ता सत्तर सुनना बसीरत कोई नहीं अदूवे है दर तू लख सजदे कर ए सहमत है पर इबादत कोई मेहरबानियां यार शुक्रिया।
हंसते रहो। मालिक सलामत रखे जी, जिंदगी दराज हो जाए। इंज नहीं जे न खाइयो न गाई दो में हछा के बोलो है दरी। मालिक सलामत रखे जी। गल सुनो, मैं फिर आख रहा कि गाली गलोच का नाम मिंबर नहीं। पंजाबी इच भी मेरे को अदब है, और जो तरबीयत है, जो हक बनता है इस मिंबर से, वह हक बयानी होनी चाहिए। जरा बात वसूल करना, एक गल जरफा दी, कई बंदियां दी बसारत है पर बसीरत कोई नहीं। अदुए हैदर तू लख सजदे कर, ए जहमत है पर। चलो जी, इंज नहीं समझ आई, अली बगैर किसी पे करम नहीं होता, करम ना हो तो कोई मोहतरम नहीं होता। ओए तेरी नमाज खुदा जाने कैसे होती है, अली बगैर तो काबा हरम नहीं होता। भाई क्या कहने, भाई क्या कहने, जहमत है पर इबादत कोई नहीं, जहमत है पर इबादत कोई नहीं। जाकिर दा काम में नक्शा पेश करना, जरा बात वसूल करना, जहमत है पर इबादत कोई नहीं। ए हुण पता लगेगा कि कितने मतमी कितने बेदार बैठे ने। ए सूली ते बुलंद सरकारे मिशन ते मार, बंदा कोल आके दे मिशन सुने तो आखे हक में वक्त दे प्यो दा नहीं पता। तवज्जो च बैठे कोई मातमी यार, अली बादशाह दा नौकर, भाई जान हक में वक्त दे प्यो दा नहीं पता। मिशन फरमाया हाँ मैं ये गल कीती है, ज्यादा दाद नूं जिहड़ा मजलस आदे उहदे वास्ते मैं गल कर ही नहीं रहा। मेरा बात वसूल करना, वेखना भी इस गल च है क्या। मिशम ये गल तू कीती है, हक में वक्त दे प्यो दा नहीं पता। मिशम आदे हाँ मैं ये गल कीती है। मिशम ये गल तू किवें कर सकना है। बादशाह फरमाया मैं थोड़ी कीती है, मेरे मौला दा फरमान है। मेरे मौला दा फरमान है, हक में वक्त दे प्यो दा नहीं पता, हक में वक्त दे प्यो दा नहीं पता। मी समय गल तू कि मैं कर सकना है, पता नहीं की माहौल बन दे, जहमत है पर इबादत कोई नहीं काफी है, लुत्फ लेना। मी समय गल तू कि मैं कर सकना है। बादशाह फरमाया मैं नहीं की थी, मैं नहीं की थी, मेरे मौला दा फरमान है, कोलो नहीं की थी, मेरे मौला दा फरमान है। आधे मी सब की आखे तेरे मौला जवाब दे के गल करी आदे, मेरे मौला दा अटल फरमान। राजी रहना, राजी रहना, राजी रहना। मालिक सलामत रखन, जिंदगी दराज हो जाए। बादशाह लादी तुहानू किसे दा मोहताज न करन। इतना ही पढ़ना ही, लंबी चौड़ी गुफ्तगु नहीं। खैरात मेरे हिस्से दी मैंने मिल गई, लेकिन एक ही एडवाइन मैं करना चाहना। मेरा दिल ले फजाइल तो भी छोड़ सकदा, लेकिन दिल ले के मैं उस बीबी की गुरबत सुना मैं जिनकी जिंदगी थोड़ी है तो दुख डे रहा है। मैं बिस्मिल्लाह करा, नौकरा चाचा जी, नौकरा जाइया ली दियाँ थोड़े तरह दी हम बिस्मिल्लाह करा। बस रैन बादशाह हुसैन सरदार देदार, मैं की आखे उस बीबी का दुख सुनावा जिस बीबी की जिंदगी थोड़ी आई ते मातमिया दुख ढेर आए। पूरे पिंडाल दी हाय निकल जाएगी जिंदे अपने घर निकी औलाद है। उस बीबी का दुख पढ़ना चाहना जिहड़ी हर वेले सजाद दे दामन च हाथ पा के आदी है। सजाद रोंदी इस वास्ते है, मैनू आराम नाल आहदा ते मैं लहा दे दी। बीबिया दी सजाद एडी बेदर्द नाल लहा, इस नमे नू मां ही नहीं सजाने। वाह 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 वाह। नौकर जाइया ली दियां थोड़े सिरा दियां मैं आजा पिया रात पो रात पूंज सजाद दिया वो अखियां में सवाले केड़ा बीबिया दिए नहीं तुर मंगदी शाला बाकर जीवी मन भेण गरीब दी।
मेरी गल मन ले। बीबिया दिए नहीं तुर मंगदी शलबा कर जीवी मन भेण गरीब दी। लख दफा हिकला दा ठहर भाई। चलो मैं समझा के आदा। मैं उस बीबी दी गुरबत पढ़नी चाह कोशिश की करो। बाबुल हवाए शहजाद अली असगर दी गुरबत पढ़ी वे या मासूम हसैन दी गुरबत पढ़ी वे। कोई आवे ना आवे असगर दी मां जरूर आंदी है। जिन्ना बंदियां दी हजे तई हाए नहीं निकली मेरा मिंबर ते हाथ तुहानू जो पता ही कोई नहीं जो हुसैन होए दी केडी प्यारी है। मरहबा मरहबा मरहबा। एक मिन्नत कर लगा वैन मैं मुकम्मल कर देसा तुसा हुक्म कीता है। लेकिन मेरा दिल रिजवान भाई मैं गल कर देवा। सारे मातमी पिंडाले जे कुछ सैयद जितने सैयद बैठे हो थोड़ी नुकरानी दा पुत्र कदमा ते हाथ ला के ऐ हाथ बद्दी खड़ा। दिल दुख जावे मैनू माफी दिवाए। बंदे आ दे ने शिया रोंदे न रोवीए ना ते क्या करिए दुआ की तिगार शाला किस धी दे सामने कोई ओदे प्यो नू ना मारे। थोड़े बंदे आदि आए निकली है परदेदार मेरिया मावा भेणा। थोड़े बंदे आदि आए निकली है मैं आके दुआ की थी कर शाला किस धी दे सामने कोई प्यो नू ना मारिया। पत्थरा दा मैं जिम्मेवार नहीं आ जड़ा नीत की आए तेरी कदा ना होसिया। मर वंजा ते कदा ना पड़ा रोंदे सवासिया अगली दुआए कोई धी दे सामने प्यो नू मारे बर्दाश्त होंदा है। लेकिन मत भी अदादारो जो लिचा के दुआ मंगो कोई प्यो दे सामने ओदी धी नू ना मारे। सैयद दे ओ कमीना हया करिया मेरे सीने दा। मरहबा मरहबा मरहबा। जाइया लीजिया तुहाडे धरा दी होवे नहीं इंज नहीं आ इंज नहीं जिवें तेरे ते करम उंज वेण करना जाना। आदा पिया रात बिस्मिल्लाह करा जाइया अली दिया तोड़े तेरा दियो वेना रो रो के आदिये नहीं दूर मंगदी शाला बाकर जीवी मन भेण गरीब दिया। आओ जिन्ना मातम करना है हुण विखिया मैं दर पत्थरा नवैज निवानिया। जेड़ा नीत की आया तेरी कदा ना हो सी रो रो के आदिये नहीं दूर मंगदी शाला बाकर जीवी मन भेण गरीब दी। अगली गल सुनी जाते अपने घर औला दे आए बीबिया दिया मैनू सर मंगवा दे ओ मेरे बाबे दा मेरा आपे तो बचन मोहाले। ते बीबिया दिए हुण थक पईया इना कैदा तो लगी वैसा प्यो दे खुश नसीब हो जो अली दियां धीयां तुहाडियां मेहमान हैं। एक वैन मैं करदा जरूर आ जिहड़ा नीत किया है तेरी कला नौ सी। करबला गा में शाह लाहौर आले ओ मिंबर ते मेरा हाथ है। इस कमीने सज्जाद नू बुलाए बुला के आदे कैदी जिंदाने च बच्ची कौन है जड़ी दिन रात रोंदी है। सैयदा दे ओ कमीना मैं गरीब दी भेण है आदे कैदी भेण नू चुप कर साडे सिपाही नौकरी तो जवाब देने ना। सारी शहादत नहीं पढ़ता लेकिन दो मोहरा ने वैण करदा जरूर आ। रोंदा होवे जिहदा कोई नुकसान होवे जिस लिया के भेण नू चुप करा। सैयद सज्जाद दी ढा निकलिए हक्कल मार के आदे नो कमीना मैं तेनू मशवरा देना मेरी भेण खड़ा न रोसी। मशवरा रात वधा किया दे मेरी बेनों दे बाबे दा सर दे ना।
बन के नहीं यार, अमीर बन के नहीं यार, अमीर बन के नहीं, ये तो फिर यही खैरात मेरी बहनों ने बाबे दसर दे ना होसी ना रोसिया। आओ मैं मातम की दावत प्या देना, जिन्हें गलिया बाजार श्रोवण है दुख सुनो, जिस गल वास्ते मैं मेहनत कराया, मातमी का हाथ हो सीने ते आवे या सिर ते आवे, ये गल्ला हो दिया रही है, इन तारीख आ दी है। आओ मैं सारा मजमून छोड़ दिता, जाकर कर लोगो औखे ते बावे सौखे बाबे का सर मिलया है, सज्जाद प्यो दा सर चा के तुर पी आए। हायो मैं सदके जावा, मातमी आदा दारो खैमे दे दर ते आ गया दे फुफी अम्मा, मासूमन जगाओ मैं बाबे दा सर ले आया, अंदरों बुढ़िया ही को कहिए आप जगा ले, अस तो मिलता कर कर समय। अमीर जी आए नहीं निकले नौकर मिजाज मेरा ना यार, तै बड़ा रोवना है, तै बड़ा रोवना है, जे गल मैं समझा सकिया, आवाज आने आप जगा ले, असा तो मिन्नत कर कर समाइए। आओ हूँ जिन्ना वादन करना विखे मैं इधर उत्थे आए सैयद सज्जाद उमती दाखिरा, मैं तो यह भी आख सकता उत्थे आए जिथे चौं साल की भेड़ सुती पई है, सैयदादा मेरी सहन आ के सज्जाद मौला जगाया नहीं, रोवना शुरू की तरी खादरी है, अथरू मेरी सहन दे मुंह ते जथे ना अख खुलिए रो के पया दी ओदो आयो जदा सौ चल गया। मरहबा करबलाए बाबा, करबलाए बाबा, करबलाए बाबा जाया ली दिया तुहाडे दरा दी होवे, मातमी दा हाथ होवे ते सीने ते आवे, अकल मार के आदर मासूमा अखा खोल मैं बाबे दा सर ले आया, रुनिए मेरी सैन ते रो के सज्जाद मौला दे पसड़े के आ दिए रख सर मेरे सीने ते, ओ दुख प्यो को सुने दी हा नहीं। अमीर बन के सुनिए तैं गाना, अमीर बन के सुनिए, चल जनू अजे तई समझ नहीं आई, धियां ते औखा वेला आवे ते प्यो नू डसेंदी आए ना, सज्जाद मौला आखे मैं बाबे दा सर ले आया, रुनिए तरो किया दिए रख सर मेरे सीने ते, ओ दुख प्यो को सुने दी हा, ओ मैं बुढ़ी हो गई बाबे को डसे दिया, अपने घर निकी औला दे मेरी सैना दिए बाबा जरा अखा खोल मैं एक दुख दसना है, मिंबर की कसम में खपिया लगा चु आवाज आया, मासूमा केड़ा दुख आया, रुनिए थरो के पया दिए बाबा तेरे कातिल ने ते आवे या सिर ते सारे बाबुल हवाइज करीमा मां दे
मैनू मिंबर की अजमत की कसम है, बाबुल हवाज बादशाह की करीमा मां के माथमी बैठे हो, जितने अली असगर के माथमी हो हच हो, जितने हुसैन सरदार दे हलके दे माथमी हो हच हो, बजुर्गी बैठे ने जवानी बैठे ना, एक बंदा मैं बोल के दसे धीया नू औखे वेले पेकिया तू केड़ी शह की लोड़ आती है, बोल मातमी धीया नू औखे वेले धीया नू आखरी वेले पेकिया तू केड़े शह की लोड़ आती है, बोलो मैं बिस्मिल्लाह करा कफन की लोड़ आती है, धीया दिए वे बाबा भिरा हो मैं ते भिरावा नू आ दिए, कोई शह भरो ना भरो मैं कुछ नहीं मंगती, लेकिन मेरी मिन्नत है जो मैं दुनिया छोड़ा मैनू कफन आप पवाया, मिंबर दी अजमत दी कसम है, मेरी सहरी ओ जई गल कीती है, नगरी हल गई है, हकल मार के आ दिए बाबा एक इंसाफ कीता है, जितने धीया दे पियो बैठे हो पर्देदार मेरी मावा भेण अल्लाह तोड़े पेके मान सलामत रखे, रोज आ दिए बाबा मैं एक इंसाफ कीता है, आवाज दे केड़ा इंसाफ है, रो के पया दिए सज्जा